हमारे सोलर सिस्टम में वैक्यूम क्लीनर भी है, वो है जुपिटर। और अगर ये ना होता तो अर्थ भी रहने लायक ना होती। अरे क्या बात कर रहे हैं अकर भैया, वो तो अर्थ से बहुत दूर है। अबे सस्ते जादू, कभी बड़ा भी सोच लिया कर यार। रुक जा, मैं समझाता हूँ। जुपिटर की ग्रेविटी इतनी ज्यादा है कि वो अर्थ पर आने वाले 99.9% मीटियोर्स को अपनी ओर खींच लेता है और अर्थ को भारी डिस्ट्रक्शन से बचाता है।